हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज है 17th ऑफ मार्च और अभी हम ऑफिस जाने के लिए तैयार हो गए हैं। मौलू मेरे पास ही है और मैंने आपको कल बताया था मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो रही थी, तो मुझे फाइनली कोल्ड हो गया है अब। और अब हम थोड़ी देर में ऑफिस को निकलेंगे और तैयार होकर के फाइनली। और मौली यहाँ से देख रही है कि मेरे को कुछ खाने को तो नहीं देना है, आपने खाने को देना है तो दे दो, मेरे को भी भूख लग रही है, मैं खा लूँगी खाना। सो बस अभी निकलते हैं ऑफिस को, अभी आपसे मिलते हैं शाम को। नमस्ते। देखना कैसे चढ़ के मम्मी के ऊपर, पर मेरा कोई वो मार मार के मुंह तोड़ दिया मेरा। इनसे डर रही। मोलू, कौन आया आपके साथ खेलने? कौन आया खेलने? आजकल शाम को नहीं आते आप लेने इसको? नहीं, एग्जाम चल रहे हैं ना। अच्छा, एग्जाम चल रहे हैं। मेरे खत्म हो गए, मैंने जाऊंगा। नहीं, मैं लेके जा रही हूँ ना आजकल इसको शाम को। आकी टाटा। देख भी नहीं रहा। सो गाइस, हमारे घर में ये बनाना लिली खिला है, एक ही फ्लावर आया अभी इसमें। और यहाँ हिबिस्कस भी खिले हैं। डॉग कार्स। यहाँ की हो गया फ्री, अब घूमेगा यहाँ से वहां, तहस नहस करेगा। आकी न निकले, आकी जाओ। मौली का है? आकी मौली, मौली का है? मौली चलो आकी अंदर आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मेरा बेबू। अरे मोलू, अरे मोलू, अरे मेरा बच्चा कितना खुश हो के छलांगे मार रहे। मोलू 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 मोलू, आ गया आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया, आ गया आ गया आ गया। मोलू भी आ गया, ये आ गया मोलू। ये भाग जा भाग जा भाग जा, अंदर चल मोलू, आ जाओ, चलो अंदर जाएंगे। इसको किसी ने मारा था, बंदरी को, और मौली इससे खेलने के लिए आ रही है, गुस्सा कर रही है। मौली नहीं, तो इसकी पीठ में नहीं, उठा लो मौली को, उठा लो। ये बहुत एग्रेसिव है, चैलेंज कर रही है, इससे लड़ने को तैयार है। इस बेचारी के यहाँ भी मारा हुआ है, इसके ना किसी ने मारा था, तो अभी इसके हम ट्रीटमेंट कर रहे थे। ये डेली यहाँ आती है, अभी इसके फिर से हम इसके घाव में लगा रहे हैं। और ये इसको जलन हो रही, बट ठीक हो गया इसका घाव। इसका बेबी था ब्लैक पैंथर, और आके इसके ऊपर चढ़ रहा था। प्यारा बच्ची इसके घाव में जख्म ठीक हो गया, ठीक हो गया। अभी थोड़ा सा दवाई से असर पड़ गया ना इसको, थोड़ा छेद रह गया। मेरा प्यारा बच्चा, हमारी स्ट्रीट डॉग है। मार थप्पड़ मार दूंगी फिर मैं मौली को, अपने पीछे कर दो। मौली को ऐसा लग रहा था कि हमारे घर में क्यों आई है, ये मेरा और आकी का घर है, तेरा घर नहीं है, तुम निकल यहाँ से। कुछ नहीं बोलेंगे हम मौली वालों को, वो भी आप ही के जैसा बच्चा है हमारा, है ना? जैसे आप पैंथर के साथ कितना खुश होके खेलती थी ना ये। गाइज, अभी हम ऑफिस से आ गए हैं। मैंने आपको दिखाया कैसे मौली हमारे लिए खुश होके बाहर वेलकम कर रही थी, आकी भी, और जो स्ट्रीट डॉग बंदरी है वो भी घर में आई हुई थी, तो मैंने उससे भी आपको दिखाया। वो बेचारी बीमार है, उसको किसी ने मारा था स्ट्रीट डॉग को, उसकी पूंछ के ऊपर से, तो हम उसका ट्रीटमेंट कर रहे थे घर में ही, ट्यूब वगैरह लगा रहे थे उसको, तो ट्यूब लगाई और मौली एकदम से आई। मौली को लगा पता नहीं कौन आ गया मेरे घर में, ये कुत्ती क्यों आई हुई है, तो वो इसके ऊपर एग्रेसिव हो रही थी, तो वो भी एग्रेसिव हो गई। तो डॉग्स का यही नेचर होता है, इसलिए थोड़ा सा इनको, जो हमारे पेट डॉग्स होते हैं, इनको थोड़ा मतलब इनको आदत नहीं होती स्ट्रीट डॉग्स के साथ मिल करके रहने की, तो थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है इस चीज का कि कहीं वो एग्रेसिव होकर मार ना दे इसको, दांत ना मारे। आकी तो कुछ भी नहीं बोलता मौली को, इनफैक्ट मौली एग्रेसिव है आकी के लिए। तो मैं दिखाती हूँ आगे अभी हम जो भी करेंगे। मौली अभी बाहर ही है, तो उसको अंदर लेके नहीं आई, वो खुश है धूप में। तो आगे मिलते हैं आपसे, लंच में हम क्या खाएंगे मैं आपको बताती हूँ। और आज हमारे फ्लावर बकेट में ये सारे फ्लावर्स हैं, 2 रोजेज रखे हैं हमने और एक कली रखी है गुलाब की, ये टूट गई थी साथ में, तो इसी में रखती। अभी हम लंच के लिए घर आए थे, तो लंच में देखो मैंने ली है सब्जी, और मेरे को वेट लॉस करना है, तो मैं कम से कम 2 चपातियाँ तो खा रही हूँ, मेरे से भूखा नहीं रहा जाता। तो अभी 2 चपातियों पे आई हूँ, और मैंने लिया है सैलड में खीरा, स्ट्रॉबेरी एंड थोड़े से टमाटर, साथ में ऑरेंज फ्रूट में भी था घर में, तो वो भी ले लिया मैंने, ताकि इजीली डाइजेस्ट हो जाए और थोड़ी क्रेविंग कम हो, फ्रूट भूख कम लगे।
सो गाइज अभी हम घर आ गए थे और आकर के अभी मैं लंच कर रही हूँ। आपको मिलते हैं लंच के बाद और बताते हैं आज हमने एक्स्ट्रा और क्या किया साथ में। और मौली भी यहाँ आई हुई है, मैं मौली को भी दिखाती हूँ कि आज बाहर है। तो मौली आई है, मौली बोल रही है मुझे भी दे दो कुछ खाने को। इसको हमने खीरा दिया है, कुकम्बर, तो अब ये खा रही है इसको। देखते हैं, मिलते हैं आपको खाना खाने के बाद। तुमने चप्पल उल्टी क्यों करी? सीधी कर उसको। ये क्यों उल्टी करी? मैं चप्पल ऊंची क्यों करी? मांगने के लिए देखो बाइबल। ऊपर चढ़ गई मेरा। और गाइज़ हम इस समय यहाँ पे घर पहुँच करके कुछ मतलब लंच के टाइम पे पहुँचे थे, तो भूख लग रही थी थोड़ी बहुत, तो हम कुछ खा रहे थे। और आकी और मौली तो ऐसे पीछे पीछे घूमते हैं ना, पर इनके साथ रह करके टाइम अच्छे से मतलब पॉजिटिविटी आती है, जितनी भी थकान होती है वो ख़त्म हो जाती है। थोड़ी देर इनके साथ लंच में अगर हम स्पेंड करते हैं तो मैं सोचती हूँ रिकॉर्ड भी कर लूँ कि आपको भी दिखा दें, आपका भी समय अच्छा हो जाए अगर आपको डॉग्स को देखना अच्छा लगता है। सो गाइज़ आप देखिए आगे। मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया बिकॉज़ वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही थी, तो अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइएगा। अब ऑब्वियसली बात है, हम मौली को प्यार करते हैं तो आके चिढ़ता है कि ये क्यों बेड पे है, मैं भी आऊँगा बेड पे। तो इसको तो हम नहीं आने देते बिकॉज़ इसके हाथ पाँव ऐसे होते हैं, जब मिट्टी में जाता है पूरा मिट्टी मिट्टी करके आता है, तो हम इसको भी नहीं आने देते हैं। और मौली इतनी एग्रेसिव है, मौली इसको चढ़ने भी नहीं देती। मौली इतना भौंकती है इसको कि नीचे उतर जा। देखिए आगे आप वीडियो में। आजा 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 मौली, आजा आजा मौली, चलो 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 बाहर चलो, आजा आजा आजा। चूहा दौड़ बिल्ली आई। और ये हमारे फ्लावर पॉट में गजेनिया फ्लावर खिला था, ये सन की तरफ को था, एकदम नीचे झुक गया। मैंने इसको ऊपर किया बट थोड़ी देर में ये भी नीचे ही गिर गया था। और अब हम आगे खुद को बहुत बड़ा आदमी बनता है, लेके चला इसको, शेफर्ड वाला काम कर रहा है जैसे बकरियों को घुमाते ना कुत्ते। चल मेरे साथ, चल मेरे साथ, चल मेरे घोड़े। चलता क्यों नहीं? ये लास्ट एपिसोड। और सनसेट का व्यू। और ये रहा मेरा आकी। आकू, अरे मोलू कहाँ आया तू? कहाँ आ गया? कहाँ आ गया आज? तो देखो आकी गई अपनी बॉल लेकर के, इसकी बॉल मिल गई। नहीं चलो मोलू चलो। आकी कहाँ घूम रहा है? मौली कहाँ गई? मौली कहाँ गई? दिखती नहीं है छोटी सी। So guys, अभी हम यहाँ से जा रहे थे और आकी और मौली को देखो कितने खुश हैं आज ये ग्राउंड में खेलते हुए। तो फाइनली अब हम थोड़ी देर में यहाँ से निकलने के लिए सोच रहे थे, बट मैंने सोचा पहले कि इन दोनों को घुमा लेते हैं। बच्चे बहुत खुश होते हैं ग्राउंड में इनके साथ खेलते हुए, मेरी वॉक भी हो जाती है और इनका भी, ये भी फ्रेश हो जाते हैं। तो मैं इनको लेकर के अभी ग्राउंड में घूम रही हूँ और सनसेट का व्यू हो रहा था। देखिए सनसेट कितना सुंदर लग रहा है सामने। बट थोड़ी ही देर में बहुत तेज़ हवा चलने लग गई और काफ़ी तूफान सा आ गया। मैंने आपको कहा था ना वेदर फोरकास्टिंग के अकॉर्डिंग आगे 16, 17, 18 को ये इस दिन बारिश बताई हुई थी, तो बारिश भी हो ही गई आज। और हमें भागते भागते ग्राउंड से वापस घर को आना पड़ा बिकॉज काफ़ी ज़्यादा बारिश की बूंदें ऊपर से गिरने लग गई थी। तो मैं थोड़ी देर इनको वॉक कराया, फिर भागते भागते वापस आए। तो वापसी का मैंने रिकॉर्डिंग नहीं किया। आज हम आकी की पर्सनल बॉल उसकी लेके गए थे ताकि वो दूसरे डॉग्स को, दूसरे बस लड़कों को तंग ना करे, उनकी बॉल्स ना लेकर के खेलने लग जाए। कल आपने देखा ना कितनी बड़ी बॉल उसकी फुटबॉल घर उठा के ले आया था, छोटी वाली बॉल जिसको मैं कह रही थी मंकी उठा के ले गए, बट वो यहीं पे थी, हमें मिल गई। तो आज हमने इसको पहले से ही वो बॉल दे दी थी। और इतना चिराग है ना, अपनी बॉल छोड़ करके देख रहा था ग्राउंड में बाकी लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, अपनी बॉल छोड़ के उनकी बॉल फिर भी इसने उठा ली। सेम साइज था बॉल का बट फिर भी। तो अभी हम घर आ रहे थे फाइनली बारिश के बाद, तो हम घर पहुंच गए। अब भी देखिए घर में बारिश हो रही थी, मैंने इनको अंदर कर लिया आकी और मौली को। देखिए आगे जब तक हम घर पहुंचे मम्मी ने गमले बाहर बारिश में रख दिए थे और आकी यहाँ बैठ करके मज़े से अपनी पेडिग्री खा रहा था। इसको हमने पेडिग्री दी क्योंकि ये थक गया था इतना खेल खेल करके। और अब आप देखिए, आज हम ब्लैक ग्रेप्स लाए थे, इसको हमने वॉश करके रख दिया है और ऐसे खुले में रख दिया ताकि सड़े ना ये। और ये है हमारी रेडिश, साथ में पपाया। साउथ में इस मिर्ची का
बहुत टेस्टी पकौड़ा बनता है, मिर्च पकौड़ा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, अभी हम ऑफिस से घर आ गए थे एंड उसके बाद मैं आकी और मॉली दोनों को फ्रेश कराने बाहर लेके गई थी। वो आपने मेरी वीडियो में देखा आगे। सो अभी देखो बाहर बारिश लग गई, मेरे ग्लासेस में भी बारिश की बूंदें गिर गई है, धुंधला दिख रहा है इससे, तो बाल भी पूरे गीले हो गए। सो मैं आज के इस ब्लॉग को यहीं खत्म करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। और गाइज, अगर इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हो तो शेयर भी कीजिए, और छोटों से प्यार कीजिए, बड़ों की रिस्पेक्ट कीजिए और खुद का ध्यान रखिए।